बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं पंजाब रंग नज़ारे यूट्यूब चैनल के नाजरीन के लिए एक साइंटिफिक इंफॉर्मेशन लेकर हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप पसंद फरमाएंगे। मौसम बरसात में बारिश के बाद मट्टी की सूंधी सूंधी खुशबू से माहौल महक उठता है, मुअत्तर मुअत्तर हो जाता है। ये सूंधी सूंधी खुशबू हर आदमी को मशहूर कर देती है, लेकिन क्या आपको पता है कि मौसम बरसात में बारिश के बाद ज़मीन से ये खुशबू क्यों आती है? ये खुशबू दरअसल एक बैक्टीरिया की वजह से पैदा होती है जिसे एक्टिनोमोसेट्स कहते हैं। यह बैक्टीरिया इस वक्त मिट्टी में नमू पाता है जब उसे नमी और हरारत मिलती है। ज़मीन की मिट्टी खुश्क होती है तो यह बैक्टीरिया गैर फ़ाल रहता है और इस वक्त इन्हें स्पोर्स कहा जाता है। बारिश में इनकी हल्की जिसामत की वजह से हवा और बारिश का पानी इन्हें आसानी से फ़ज़ा में उछाल देता है, जिसके बाद ये पूरी फ़ज़ा में फैल जाते हैं और नम हवा की वजह से इनकी सूंधी सूंधी खुशबू हमें भी महसूस होती है। चूँकि ये अमल ज़्यादातर बारिशों के मौसम में ही अंजाम पाता है, इसलिए इस खुशबू को हम बारिश से मंसूब करते हैं। लीजिए जनाब, अब आप जान गए होंगे कि बारिश की ये मखसूस खुशबू दरअसल मिट्टी से नहीं बल्कि बैक्टीरिया की वजह से फैलती है। इस खुशबू को साइंस की ज़बान में पेट्रोको या पेट्रीकोर कहते हैं। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये साइंसी मालूमात कैसी लगी।